हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आर यू फाइन। सो गाइज, जो आज की अपनी अपडेट रहेगी वो रहेगी दिल्ली हाई कोर्ट जे यानी जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट एंड रिस्टोरर भर्ती से रिलेटेड अपडेट लेके आ चुका हूँ। इससे पहले मैं अपडेट लेके आया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि उसका रिजल्ट जारी हो चुका है, लेकिन जो आज की अपनी अपडेट रहेगी वो रहेगी उसके रिजल्ट टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड नोटिस जारी हो चुका है कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब से लेकर कब तक चलेगा। जैसा यहाँ पे देख रहा है, आज की ही डेट है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए 19/3, 20/3, 26/3, 27/3 को इन 4 डेट को आपका टाइपिंग डेट हेल्ड करवाया जाएगा, जैसा यहाँ पे टोटल डिटेल दी गई है। 19 तारीख को दोस्तों ये सीरियल नंबर और नंबर ऑफ़ 400 कैंडिडेट रहेंगे। 20 तारीख को भी ये सीरियल नंबर है, 400 कैंडिडेट है। 26 तारीख को भी 400, जबकि 27 तारीख को 380 कैंडिडेट है। टोटल 1500 कुछ 80 कैंडिडेट्स हैं जिनका दोस्तों अभी क्या है कि टाइपिंग टेस्ट का नोटिस जारी हो चुका है और इस डेट को आपकी टाइपिंग होगी दोस्तों। तो ये जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, कृपया हमें कमेंट करके बताएं और ऐसी ही अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।